हेलो फ्रेंड कौन आपन मोबाइल स्पीकर रो साउंड आसवा बंद हो कि स्पीकर रो साउंड बहुत कम कम आसूची स्लो साउंड शुणा को मिलूँ तो केमी से आप निश्चय मोबाइल स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक करेंगे आसी फ्री में मुझे आपको दुईटी ट्रिक बतेबी जेकोसी कंपनी फोन यूज करूँ आप निश्चय मोबाइल स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक करेंगे स्पीकर साउंड को बहुत गुणा पर्यंत बढ़ई पारे निश्चय मोबाइल स्पीकर को नुआ फलिया बन पारे जदि आप जानापी चाहूँ केमी स्पीकर प्रॉब्लम साउंड प्रॉब्लम ठीक करेंगे तो निहाती फ्री को शेष पर्यटन देखिए। हेलो फ्रेंड मो ना सची आप समस्त को स्वागत करुच्छे मोर यूट्यूब चैनल TF ओडियारी वीडियो स्टार्ट करवा आगे गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे पाखे बेल आइकन टीपी ऑल सिलेक्ट करने को जमार भूलेंगे नहीं। आसतु फ्रेंड मुझे आपको जन दूसरी केमी आप निश्चय मोबाइल स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक करेंगे एपाई मुझे आपको दुईट ट्रिक बतेबी। प्रथम ट्रिक आपको जन दूसरी फ्रेंड हो पाए आप मोबाइल स्पीकर रे डस्ट पलि पानी पलि जो स्पीकर रू ठीक रे साउंड शुणा को मिलूनी तो प्रथम स्पीकर क्लीन करार अच्छी तो केमी आप स्पीकर क्लीन करेंगे मुझे आपको जन दूसरी एपाई कौन करेंगे निश्चय मोबाइल जेकोसी ब्राउजर ओपन करेंगे ये हूँ प्रथम ट्रिक। ब्राउजर ओपन कलापर ये सर्च करने फिक्स माय स्पीकर ये प्रथम वेबसाइट ओपन करेंगे। वेबसाइट ओपन कलापर प्रथम निश्चय मोबाइल रे वॉल्यूम को फुल करने वॉल्यूम ये फुल कलापर कौन करेंगे ये तलक आसबे तो ये तले देखिए बटन ऑप्शन अच्छी ये जो आप क्लिक करेंगे तो स्पीकर गोटे साउंड आपको शुणा को मिले गोटे मिनिट पर्यंत ये प्रोसेस करेंगे ये क्लिक कलापर गोटे मिनिट पर्यंत वेट करेंगे स्पीकर भितर जहाँ भी डस्ट पानी पशि सब बाहर को पलि आसो तो ये मुझे क्लिक करके आपको साउंड शुणी पारे आप समस्त जानते चैनल कॉपीराइट इश्यू हो पारे तो कौन करेंगे ये क्लिक कलापर गोटे मिनिट पर्यंत वेट करेंगे स्पीकर भितर जहाँ भी पानी पशि डस्ट थी सब बाहर को पलि आस स्पीकर क्लीन हो जो आप स्पीकर ठीक रे साउंड शुणा को मिल ये तो प्रथम ट्रिक। एवं आपको सेकेंड ट्रिक बतेबी जहाँ को कलापर आप निश्चय मोबाइल स्पीकर साउंड को बूस्ट करेंगे बढ़ई पारे बहुत गुणा पर्यंत ट्रिक कौन बसेबा आगे गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री लाइक करेंगे आप लाइक आमको मोटिवेशन मिले निहाती फ्री को निज सांग मान सहित व्हाट्सएप रो फेसबुक ग्रुप में शेयर करेंगे पाखे यही इनफॉरमेशन पहुँच पार से निज मोबाइल स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। गोटे छोट ऐप डाउनलोड करार अच्छे कौन करेंगे प्ले स्टोर ओपन करेंगे ये सर्च करने वॉल्यूम बूस्टर सबुठार ऊपर आपको ये एप्लिकेशन क्या मिले वॉल्यूम बूस्टर यही ऐप ओपन करके इंस्टॉल करेंगे मुझे आपको रेटिंग चेक करके देखा दूसरी 4.3 रेटिंग आप देखिपुंट 50 मिलियन रू अधिका डाउनलोड कर सारी ठीक अच्छे तो ये ऐप डाउनलोड करने भी ओपन करेंगे ओपन कलापर यह पूरा फुल स्क्रीन ओपन हुए एमती छोट साइज ओपन हुए मुझे आपको देखा दूसरी ऐप ओपन करेंगे एमती ओपन हम तो ये सेटिंग ऑप्शन क्लिक करेंगे सेटिंग्स रे क्लिक करेंगे तले ऑप्शन अच्छे मैक्सिमम अलाउड बूस्ट सिलेक्ट करेंगे तो ये 60% सिलेक्ट करेंगे 60% अधिका करेंगे ना स्पीकर डैमेज हो पारे 60% सिलेक्ट करेंगे तापर बेक करेंगे ये देखिए वॉल्यूम ये आप वॉल्यूम फुल करने पारे ये हूँ आप फोन रो वॉल्यूम जमीक मुझे देखा दूसरी जदि ये वॉल्यूम बढ़ाऊँगी आप देखिपुंट ये बढ़ाऊँगी जदि ये कम करुँची ये कम ही होची ठीक अच्छे तो ये आप फुल कर नहीं पारे से किसी प्रॉब्लम नहीं तो देखिए ऑप्शन अच्छे बूस्ट अच्छी कौन करेंगे प्रथम 20% रखी 20% ये रखला निश्चय मोबाइल जेकोसी गोटे म्यूजिक प्ले करके शुणवे म्यूजिक साउंड केमी आसूसी जदि म्यूजिक साउंड आपको लगुच 20% तथापि कम आसूसी कौन करेंगे ये 30% ट्राए करेंगे 30% कलापर पुणी म्यूजिक प्ले करके शुणवे जदि म्यूजिक ठीक से शुणा को मिलूँ ये बढ़ेवा दरकार नहीं जदि आपको लगुच तथापि 30% कम साउंड आसूसी ये आप 40% करने 40% कलापर देखिए स्पीकर साउंड बहुत गुणा पर्यंत बढ़ी किंतु आप सांगे सांगे फुल करेंगे कारण स्पीकर डैमेज हो पारे तो 40% मैक्सिमम करके देखिए जदि लगुच आपको 40% स्पीकर कम साउंड आसूसी तेज जाए आप कौन करेंगे फुल करेंगे 60% ठीक अच्छे किंतु मुझे आपको सजेस्ट करी 40% बेस्ट 40% पर्यंत करूँ देखिए स्पीकर साउंड बहुत गुणा पर्यंत बढ़ी तो एमती आप निज मोबाइल स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक कर नहीं पारे यहाँ से दुईटा ट्रिक को निज मोबाइल अप्लाई करूँ देखिए स्पीकर नुआ भाया हो जदि आपको फ्री भल लगा फ्री किसी भी जाना मिलला निहाती फ्री लाइक करेंगे शेयर करेंगे जय जगन्नाथ।